वेलकम दोस्तों, और ये है ओबेज के DT51 डुअल टावर स्पीकर। DT बोले तो डुअल टावर स्पीकर। देखिए पहले लुक्स और बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं। लुक्स की मैं बात करूं दोस्तों कि जो अपने ओबेज के DT2605 और 777 थे उनसे मुझे इसका लुक ज़्यादा अच्छा लग रहा है, प्रीमियम लग रहा है थोड़ा देखने में। ये मेरी पर्सनल चॉइस है, आपकी हो सकता है कुछ और चॉइस हो। बिल्ड क्वालिटी अगेन इसमें 11 mm की जो MDF यूज़ करते हैं वो एज यूजल अपने हर मॉडल में वही सेम इसमें यूज़ की गई है। पावर की बात करें दोस्तों, इसमें 100 वॉट के हमें दोनों टावर मिल जाते हैं, 50 वॉट का एक टावर, 50 वॉट का एक टावर, ठीक है। 5.5 इंच के 2 सबवूफर यहाँ पर, और 4 इंच के मिड्स, यानी कि मिड्स थोड़े बड़े हैं, और 2.5 इंच के 2 पेपरकॉर्न ट्विटर। ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेन यूनिट है और ये थोड़ा सा हैवी है। ये पैसिव यूनिट है जिसकी पावर सप्लाई आपको देनी पड़ेगी मेन यूनिट के साथ अटैच करने के बाद। ओके, सामने की तरफ एक डिस्प्ले है जिसमें आप USB, SDMMC और कुछ कंट्रोल्स दिए गए हैं, IR ब्लास्टर दिया गया है और एक डिस्प्ले दी गई है। साइड में कुछ कंट्रोल्स हैं बेस ट्रैवल वॉल्यूम के, और RCA to 3.5 mm केबल लगाने के लिए पोर्ट्स हैं, एक ऑप्टिकल पोर्ट है, FM एंटीना, ऑन ऑफ स्विच और एक पावर केबल, ठीक है। और पीछे की तरफ इसके पैसिव टावर को लगाने के लिए पोर्ट्स दिए गए हैं। अगेन सेकंड टावर में बताने लायक कुछ है नहीं, क्योंकि इसमें कोई कंट्रोल्स किस तरह का नहीं है। इसके तो आपको वायर सिर्फ दूसरे टावर में आपको मेन यूनिट में अटैच करनी है। अगेन ये तो दोस्तों स्पेसिफिकेशंस की बात हो गई। साउंड क्वालिटी कैसी है? अमेजोन पे आपने डिस्क्रिप्शन अगर चेक किया हो तो उसमें आप देख सकते हैं कि इसका मैंने साउंड सिग्नेचर जब देखा तो तीनों चीज़ें इसमें बैलेंस थी, यानी कि बेस को थोड़ा सा घटाया गया है और मिड्स को थोड़ा और इन्हेंस किया गया है। तो आप कह सकते हैं कि अब ये जो सिस्टम आपको न्यू साउंड सिग्नेचर के साथ मिलेगा जो भी लोग अब परचेज करेंगे इसको, ठीक है। तो एक काइंड कह लो कि थोड़ा सा अपग्रेड किया है। तो इससे दोस्तों होगा ये कि एक तो थोड़ी सी मन में और लोगों की पहले कन्फ्यूजन भी थी कि DT51 लें या DT2605 लें। नेक्स्ट वीडियो में उसका कंपैरिजन करेंगे, फिलहाल में DT51 की बात कर लेते हैं। तो साउंड क्वालिटी आप पहले ईयरफोन्स लगा लीजिए, और हाँ, ड्राइव में लिंक्स जरूर दिए गए दोस्तों। ड्राइव लिंक्स जरूर सुन के जाना, ठीक है। ड्राइव लिंक्स तो मतलब ऐसा समझ लो कि घर आए हो तो चाय पी के जाना, इस टाइप से ड्राइव लिंक्स जरूर सुन के जाना। मैंने कुछ सॉन्ग्स उसमें रिकॉर्ड किए हैं। तो अभी फिलहाल NCS का म्यूजिक चला लेते हैं, ईयरफोन लगा लीजिए, फिर बात करते हैं साउंड क्वालिटी। तो आई होप आपने सॉन्ग सुन लिए होंगे दोस्तों, और आप मुझसे किसी भी लेवल, पर्सनल लेवल पे क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम हैंडल नीचे दिया गया है, इसमें जाके आप फॉलो कर सकते हैं VFM 1.00। देखिए साउंड क्वालिटी दोस्तों, पहले मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा लाउडनेस की। ओबेज का अब तक का सबसे लाउड सिस्टम है ये अभी तक, ठीक है। ओबेज का अब तक का, जी हाँ, सबसे लाउड सिस्टम है ये, काफ़ी लाउड है। जिन लोगों को लाउडनेस में लेके दिक्कत होती थी तो उनको तो अब दिक्कत नहीं आने वाली है, बाकी सिस्टम से तो काफ़ी ज़्यादा लाउड है। नाउ लाउडनेस की दोस्तों ये बात रही, बेस की बात कर लेते हैं। बेस 5.5 इंच के 2 सबवूफर हैं, साइड फायरिंग है। अब मैं एक चीज़ बता दूं दोस्तों बेस के बारे में कि ये बेस लवर्स के लिए नहीं है,
ठीक है, जो हार्ड बेस लवर्स जो गाने में सिर्फ लो फ्रिक्वेंसीज को ढूंढते रहते हैं और इंतजार करते हैं कि कब वो लो फ्रिक्वेंसी आए, कब हमारा कमरा वाइब्रेट करने लगे, इस टाइप का दोस्तों इसमें बेस नहीं है, काफ़ी बैलेंस्ड बेस है। और अगेन जैसे साउंड सिग्नेचर को आपको देख के लग गया होगा काफ़ी बैलेंस्ड है मिड्स और ट्रैवल के कंपैरिजन में। प्लस बेस में भी अगर डिवाइड कर ले हम अपर और लोअर बेस में, तो वो भी दोनों बैलेंस है, ना अपर बेस ज़्यादा है ना लोअर बेस ज़्यादा है, कोई सा भी बेस ओवर पावर्ड नहीं है, यानी कि आपको बेस सुनाई भी देगा, आपको बेस फील भी होगा, जितना सुनाई देगा उतना ही फील होगा। काफ़ी अच्छा कस्टमाइजेशन इसमें है दोस्तों। इसका फायदा है, देखो कुछ लोग सोचते हैं कि अपर बेस खत्म हो जाना चाहिए, लोअर बेस को बहुत ज़्यादा बूस्ट कर दो, या फिर मतलब लोअर बेस को कम कर दो, अपर बेस को बूस्ट कर दो। देखिए अपर बेस को बिल्कुल कट कर दोगे तो आवाज़ का जो भारीपन होता है सिंगर का, वोकल्स का, वो बेकार हो जाएगा। यू नो वेरी वेल, हमारी आवाज़ का एक बेस पार्ट भी होता है। हमारी आवाज़ जब हम वोकल्स की बात करते हैं, मिड्स की लोग सोचते हैं, मिड्स में आता है ऑफकोर्स, लेकिन एक उसका हाई एंड और अपर लो एंड भी होता है। तो लो एंड जो बेस में आता है पर्टिकुलरली अपर बेस में, तो एक लो एंड देने के लिए अपर बेस जरूरी है। हाँ, अगर अपर बेस बहुत ज़्यादा ओवर पावर्ड हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देते हैं उसको, और आवाज़ में हमारा जो भारीपन है वो ज़्यादा आने लगा, तो बूमी एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा, वो नेगेटिव चीज़ है, वो नहीं होनी चाहिए। तो इसमें काफ़ी बैलेंस है। लोअर एंड मुझे इसका सिस्टम का काफ़ी अच्छा लगा, यानी कि आवाज़ में कुछ सिंगर होते हैं जैसे कि दर्शन रावल हैं और बहुत सारे सिंगर जिनकी आवाज़ थोड़ी सी भारी होती है ना, अच्छी लगेगी आपको इसमें। प्लस तो ये है दोस्तों कहानी अपर बेस की। अगर लोअर बेस को बहुत ज़्यादा कट कर दें तो फिर आप समझते हो कि फील होने वाला बेस जो है वो तो नेसेसरी बनता है, वो तो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा, तो वो भी जरूरी है। तो दोनों को इसलिए रखना जरूरी है, हर किसी की अपनी इंपॉर्टेंस है दोस्तों। अपर बेस को बिल्कुल खत्म कर दोगे तो ढोलक तबला इनकी आवाज़ में बिल्कुल मज़ा नहीं आने वाला है, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो अपर बेस भी जरूरी है, लोअर बेस भी जरूरी है, और दोनों इसको रखेंगे मिड्स के बैलेंस, ठीक है। यानी कि मैं बोल रहा हूँ कि इस बार ये जो सिस्टम इस तरीके से है कि आप नाइट टाइम में लिसन करें, कम आवाज़ पे, कम वॉल्यूम पे, और डे टाइम हो, या फिर कुछ लोग ऐसा करते हैं ना, सिस्टम चला लेते हैं अपने घर के अंदर, रूम के अंदर, बाहर कुछ काम कर रहे हैं, तो कमरे के बाहर इसका बेस से ज़्यादा वोकल्स जाएंगे। रिमेंबर, इस चीज़ को आप ध्यान से सुनिए, बेस भी जाएगा लेकिन वोकल्स भी जाएंगे। तो अगर आपको कमरे से बाहर अपना कुछ डे टू डे वर्क कर रहे हैं, ठीक है, रूम के अंदर अपने स्पीकर बज रहे हैं, तो आप गाने के वोकल्स का मजा ले सकते हैं, ठीक है। एंड अगेन मैं एक चीज़ फिर से बोल दूं कि बेस लवर्स के लिए नहीं है दोस्तों ये सिस्टम, ओके। बेस लेकिन इसका ओवरऑल कितना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में DT2605 के साथ देखेंगे। अब बात आती है दोस्तों वोकल्स की। 4-4 इंच के 2 वोकल्स दिए गए हैं इसमें, और जो वोकल्स हैं इस बार काफ़ी इन्हेंस हैं, और वोकल्स अच्छे समझ में आते हैं, मैं पर्टिकुलरली बोलूँ आपको। और इसकी दोस्तों ट्रैवल की बात करें तो ट्रैवल भी वोकल्स को क्रिस्प और एक क्रंच जो देने का काम करता है, वो काफ़ी अच्छा कर रहा है। देखिए इसमें ट्रैवल कंट्रोल दिया गया है, कुछ लोगों को हो सकता है कि ट्रैवल पसंद ना आता हो, ठीक है, तो आप बेसिकली क्या कर सकते हैं कि ट्रैवल को कम कर सकते हैं, वो फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें, ये एक प्लस पॉइंट है, ओके। तो अच्छी बात है कि ट्रैवल कंट्रोल हमें ओबेज के लगभग हर मॉडल में देखने के लिए मिल जाता है। तो आप उसको टीवी के साथ यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, जहाँ डायलॉग्स आते हैं, देखिए कमेंट्री हो, जहाँ सिर्फ 2 इंसान टीवी के अंदर बात कर रहे हैं, तो आप एक काम कर सकते हैं कि ट्रैवल को आप 60-70% तक, 50-60% तक कम कर दीजिए, और तो वोकल्स में स्मूथनेस और बढ़ जाती है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आपकी चॉइस हो सकती है, आपको वोकल्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा ट्रैवल पसंद है तो आप उसको फुल रख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। म्यूजिक के अंदर हाँ, आप ट्रैवल को फुल रखिए, काफ़ी अच्छा मज़ा आएगा, ट्रैवल लवर्स के लिए ठीक है। और अगेन मतलब इस सिस्टम की जो कंपैरिजन होगा जब DT2605 के साथ, तब पता चलेगा इसके वोकल्स उससे कितने अच्छे हैं और बेस उसके कंपैरेटिव कैसा है, ठीक है। तो ओवरऑल तो सिस्टम अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है, नेक्स्ट वीडियो में कंपेयर करते हैं। अभी के लिए मैं इतना बोलना चाहूँगा दोस्तों कि ओवरऑल बैलेंस्ड साउंड है, हर तरह के इंस्ट्रूमेंट की क्लैरिटी मिल जाएगी आपको, टीवी के साथ यूज़ कर सकते हैं। और नाइट टाइम जो लिसनर्स हैं वो मतलब मैं रात को जैसे सुनता हूँ, ठीक है, 12 बजे से 12 बजे के बाद रात को, ठीक है, म्यूजिक कम आवाज़ पे, तो मुझे तो ये सिस्टम पर काफ़ी अच्छा लगा इस प्राइस पॉइंट पे। इसका प्राइस लगभग अभी 7.5 अप्रॉक्स चल रहा है, आप चेक कर सकते हैं, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, कंपैरेटिव वीडियो बनाएंगे इसकी और DT2605 की। तो अभी के लिए टाटा, बाय बाय एंड स्टे हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है, और ध्यान रखिए अपनी फैमिली का।